नमस्कार दोस्तों, हमारे नई वीडियो में आप सबका स्वागत है। देख सकते हैं एक चार्जिंग पिन चेंज कैसे करते हैं, वो मैं आप सबको दिखाऊंगा इस वीडियो के माध्यम से दोस्तों, है ना। तो इसको अच्छे से पेस्ट लगा लेना है, जिस तरह से हम लगा रहे हैं उसी तरह से आपको भी लगा लेना है। और इसको वाटर गन को पूरा मीडियम में रखना है ताकि बोर्ड डैमेज ना हो, और उसका जो माइक रहता है वो डैमेज ना हो, और इधर IC रहता है वो सब डैमेज ना हो। उसको इतना ही गर्म होने देना है कि वो चार्जिंग जैक है वो अच्छा से निकल सके, है ना दोस्तों। और उसको जिस तरह से हमने कर रहे हैं उसी तरह से आपको कीजिए, अच्छे से टिकाऊ बनेगा आपका। वो चार्जर पिन कभी नहीं ख़राब होगा, है ना दोस्तों। ख़राब होगा लेकिन वट कुछ दिन अच्छा चलेगा, और काहे कि अच्छे से टिकाऊ बनेगा, तभी आपका पिन ख़राब नहीं होगा, है ना। तो देख सकते हैं किस तरह से उसको कर रहे हैं। चार्जर पिन को हल्का जो साइड में है कि उसको छील लेना है ना, तभी आपका जो है कि वो उखड़ेगा नहीं। बहुत से चार्जर पिन लगाते हैं, हम देखते हैं कि उसका चार्जर पिन है कि पूरा कवर जाता है ना। कहीं लगाने के बाद उसको चार्जिंग प्रॉब्लम आ जाता है। 4 दिन लिया, 5 दिन लिया या 15 दिन लिया, उसके बाद उसका चार्जर पिन सही है लेकिन चार्जर लेता ही नहीं है, छोड़ देता है। उसको कैसे सही से आपको करना है कि आपको ज़्यादा दिन तक ये बैकअप दे सके और ज़्यादा दिन तक ये टिक सके दोस्तों, है ना। तो जिस तरह से हम कर रहे हैं उसी तरह से करना है दोस्तों आपको। और पूरा वीडियो को अच्छा से देखिए पूरा, तभी आपको समझ आए दोस्तों। तो पूरा वीडियो को वॉच कीजिए, और भी इसी तरह से नए नए वीडियो आप सबको इस चैनल पे लाते रहेंगे, है ना दोस्तों। तो वीडियो को अगर अच्छा लगेगा तो वीडियो को जाके लास्ट में सब्सक्राइब भी कर देना, और लाइक और कमेंट शेयर भी कर देना। जय हिंद दोस्तों। वीडियो को पूरा वॉच कीजिए दोस्तों।